गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज जैसे डिस्कस करेंगे टॉपिक इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एट एनी पॉइंट ऑन द एक्सिस ऑफ यूनिफॉर्मली चार्ज्ड रिंग। मैं इतने एक यूनिफॉर्मली चार्ज्ड रिंग कंसीडर किया जिसका रेडियस ए ले रही हाँ, तो ओ एक्स जी है मैं एक्सिस ले रही हाँ, तो पी ऑब्जर्वेशन पॉइंट है ऑन द एक्सिस ऑफ द रिंग। तो यही चीज़ मैं इतने जी है नीचे लिखी है, लैट अस कंसीडर सर्कुलर लूप ऑफ वायर, लैट स्मॉल ए बी द रेडियस ऑफ द सर्कुलर लूप, ओ सेंटर ऑफ द सर्कुलर लूप। तो क्यू जिहड़ा मैं कंसीडर किया टोटल चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड यूनिफॉर्मली ओवर द सर्कमफ्रंस ऑफ द लूप। सर्कुलर लूप द रेडियस किन्ना ए, तो सर्कमफ्रंस कितना होएगा 2π a। हुण असीं फील्ड इंटेंसिटी कैलकुलेट करनी है एट पॉइंट पी। तो सब तो पहला असीं जिहड़ा है इस सर्कुलर लूप नूं स्मॉल नंबर ऑफ स्मॉल एलीमेंटरी पार्ट्स विच डिवाइड किया, तो उहदे विच असीं एक पार्ट कंसीडर कर रहे हैं ए बी। सब तो पहला असीं इस ए बी दे कारण पी पॉइंट ते फील्ड इंटेंसिटी कैलकुलेट करांगे। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਇਸ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਪਾਰਟ ਏ ਬੀ ਉੱਪਰ ਚਾਰਜ ਕਿੰਨਾ। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਲੀਨੀਅਰ ਚਾਰਜ ਡੈਂਸਿਟੀ ਲੈਮਡਾ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਕਿਊ ਬਾਈ ਐਲ, ਪਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਪਾਰਟ ਲੈ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਲੈਮਡਾ ਕਿੰਨਾ ਹੋਏਗਾ, ਇਕੁਅਲ ਡੀ ਕਿਊ ਬਾਈ ਡੀ ਐਲ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਪਾਰਟ ਹੈ ਉਸਦੇ ਉੱਪਰ ਚਾਰਜ ਕਿੰਨਾ ਡੀ ਕਿਊ, ਐਂਡ ਉਸਦੀ ਲੈਂਥ ਕਿੰਨੀ ਲੈ ਰਹੇ ਅਸੀਂ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਪਾਰਟ ਦੀ ਡੀ ਐਲ। ਸੋ ਲੈਮਡਾ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਡੀ ਕਿਊ ਬਾਈ ਡੀ ਐਲ। ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡੀ ਕਿਊ ਕਿੰਨਾ ਆਏਗਾ, ਲੈਮਡਾ ਇੰਟੂ ਡੀ ਐਲ। ਲੈਮਡਾ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਲੈਮਡਾ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਕਿਊ ਬਾਈ ਐਲ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਕਿਊ ਬਾਈ ਐਲ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਹੈ, ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਦ ਸਰਕਮਫਰੰਸ ਆਫ ਦਾ ਸਰਕਲ। ਸੋ ਐਲ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 2π a। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨੈਕਸਟ, ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਇੰਟੈਂਸਿਟੀ ਐਟ ਪੁਆਇੰਟ ਪੀ ਡਿਊ ਟੂ ਐਲੀਮੈਂਟ ਏ ਬੀ। ਜਿਹੜਾ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਪਾਰਟ ਅਸੀਂ ਏ ਬੀ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਇਸਦੇ ਕਾਰਨ ਜਿਹੜੀ ਫੀਲਡ ਇੰਟੈਂਸਿਟੀ ਦੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ, ਅਲੋਂਗ ਪੀ ਸੀ ਡੈਸ਼, ਅਲੋਂਗ ਪੀ ਸੀ ਡੈਸ਼। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਡੀ ਈ ਈਕੁਅਲ ਟੂ 1/4π ε0 ਡੀ ਕਿਊ ਬਾਈ ਸੀ ਪੀ ਸਕੇਅਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਫੀਲਡ ਇੰਟੈਂਸਿਟੀ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, 1/4π ε0 ਚਾਰਜ ਅਪੋਨ ਡਿਸਟੈਂਸ ਸਕੇਅਰ। ਤਾਂ ਡਿਸਟੈਂਸ ਇੱਥੇ ਕਿੰਨਾ ਇਸ ਏ ਬੀ ਐਲੀਮੈਂਟ ਦਾ ਪੀ ਤੋਂ ਸੀ ਪੀ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਵੈਲਿਊ ਪੁੱਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪੀ ਸੀ ਰਾਈਟ ਐਂਗਲ ਟ੍ਰਾਇੰਗਲ ਹੈ। ਸਾਂ ਅਸੀਂ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਐਚ ਸਕੇਅਰ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਪੀ ਸਕੇਅਰ ਪਲੱਸ ਬੀ ਸਕੇਅਰ। ਇੱਥੇ ਐਚ ਕੀ ਹੈ, ਸੀ ਪੀ ਸਕੇਅਰ, ਸੀ ਪੀ ਸਕੇਅਰ। ਪੀ ਕਿਹੜਾ ਇੱਥੇ, ਓ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਥੀਟਾ ਦੇ ਓਪੋਜ਼ਿਟ ਸਾਈਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਕੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ, ਤਾਂ ਉਸਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਏ ਸਕੇਅਰ ਪਲੱਸ। ਅਤੇ ਬਚੀ ਸਾਈਡ ਓ ਪੀ, ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਬੇਸ, ਜਿਹੜੀ ਇਸਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਹੈ, ਓ ਪੀ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਆਰ। ਸੋ ਸੀ ਪੀ ਸਕੇਅਰ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਆਰ ਸਕੇਅਰ ਪਲੱਸ ਏ ਸਕੇਅਰ। ਨੈਕਸਟ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਡੀ ਈ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪੀ ਸੀ ਡੈਸ਼ 'ਤੇ ਅਲੋਂਗ ਐਕਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਡਿਊ ਟੂ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਪਾਰਟ ਏ ਬੀ, ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਰੈਕਟੈਂਗੂਲਰ ਕੰਪੋਨੈਂਟਸ ਵਿੱਚ ਸਪਲਿਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਡੀ ਈ ਇਨ ਟੂ ਰੈਕਟੈਂਗੂਲਰ ਕੰਪੋਨੈਂਟਸ, ਡੀ ਈ ਕੋਸ ਥੀਟਾ ਅਲੋਂਗ ਪੀ ਐਕਸ ਐਂਡ ਡੀ ਈ ਸਾਈਨ ਥੀਟਾ ਅਲੋਂਗ ਪੀ ਵਾਈ। ਸੋ ਡੀ ਈ ਕੋਸ ਥੀਟਾ ਅਲੋਂਗ ਪੀ ਐਕਸ ਐਂਡ ਡੀ ਈ ਸਾਈਨ ਥੀਟਾ ਅਲੋਂਗ ਪੀ ਵਾਈ। ਨੈਕਸਟ ਮੈਂ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਪੇਅਰ ਆਫ ਡਾਇਮੈਟ੍ਰੀਕਲੀ ਓਪੋਜ਼ਿਟ ਐਲੀਮੈਂਟਸ ਆਫ ਲੂਪ ਕੰਪੋਨੈਂਟਸ ਆਫ ਫੀਲਡ ਇੰਟੈਂਸਿਟੀ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਟੂ ਦ ਐਕਸਿਸ ਵਿਲ ਕੈਂਸਲ ਆਊਟ। ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੇਅਰ ਹੈ ਡਾਇਮੈਟ੍ਰੀਕਲੀ ਓਪੋਜ਼ਿਟ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਪਾਰਟ ਲਿਆ ਸੀ ਏ ਬੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਸੀ ਲਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਰੇਡੀਅਸ ਜਿਸਦੀ ਵੈਲਿਊ ਅਸੀਂ ਏ ਲੈ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਮੈਂ ਇਸਨੂੰ ਐਕਸਟੈਂਡ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਤਾਂ ਕੀ ਬਣ ਜਾਏਗਾ, ਡਾਇਮੀਟਰ। ਸੋ ਇੱਕ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਪਾਰਟ ਏ ਬੀ, ਇੱਕ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਪਾਰਟ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਏ ਬੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਸਦਾ ਡਾਇਮੈਟ੍ਰੀਕਲੀ ਓਪੋਜ਼ਿਟ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਪਾਰਟ ਅਸੀਂ ਜੀ ਐਚ ਲੈ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਇਸਦੇ ਕਾਰਨ ਫੀਲਡ ਇੰਟੈਂਸਿਟੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ, ਪੀ ਸੀ ਡੈਸ਼। ਜੇ ਮੈਂ ਇਸ ਪਾਰਟ ਦੇ ਕਾਰਨ
देखा पी पॉइंट पर फील्ड इंडस्ट्रीज की डायरेक्शन कुछ इस तरह होएगी। मान लो मैं इसनों ले लैनी है डी ई डैश, तो इसनों भी इस जो रैक्टेंगुलर कंपोनेंट्स सपलीट करा। सो ए वाला असं एंगल लै रहे हैं थीटा, सो लोंग पी एक्स डी ई डैश कॉस थीटा एंड परपेंडिकुलर जोड़ा साढ़े को कंपोनेंट लगेगा वो कि डी ई डैश साइन थीटा। सो जरा डी ई डैश साइन थीटा वह डी ई साइन थीटा दे की है इक्वल एंड ऑपोजिट, सो एक दूसरे को कैंसल आउट कर देंगे। तो जोड़ी नैट फील्ड इंटेंसिटी एट पॉइंट पी होएगी साढ़े को किस दे कारण होएगी कॉस थीटा कंपोनेंट के कारण असी कैलकुलेट करा। तो आही चीज़ मैं इतने लिखी है द पेयर ऑफ डायमेट्रिकली अपोजिट एलीमेंट्स ऑफ लूप कंपोनेंट ऑफ इलैक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी परपेंडिकुलर टू द एक्सिस। सो जो भी इलैक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का कंपोनेंट परपेंडिकुलर होएगा एक्सिस दे वो कैंसल आउट हो जाएंगे, कैंसल आउट करेंगे एक दूसरे नू ते एंड नैट फील्ड इंटेंसिटी एंड एट पी किस दे कारण होएगी कॉस कंपोनेंट के कारण। तो आही चीज़ मैं इतने एक्सप्रैशन की फॉर्म के लिखी है। सो इन ट्राइंगल ओ पी सी जी राइट एंगल ट्राइंगल असी पहला कंसिडर की ओ पी सी इतों असी जड़ा है कॉस थीटा की वैल्यू कैलकुलेट की ओ पी बाय सी पी इक्वल टू आर बाय आर स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर इज टू पावर हाफ। हम जी असी इक्वेशन समिशन डी ई कॉस थीटा असी लिखी है इतने असी हम वैल्यू पुट करनी है। तो फिर असी पुट करा डी ई असी वाली वैल्यू पुट करा डी ई इक्वल टू 1.4π ε0 डी क्यू बाय आर स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर आही चीज़ मैं इतने पुट की है कॉस थीटा की वैल्यू पुट की है। डी क्यू असी इक्वेशन 1 दे विच कैलकुलेट किया डी क्यू की वैल्यू पुट की है दिस कॉन्सटेंट चीज़ों असी समिशन तो बाहर रखे क्यू कॉन्सटेंट है आर 4π ε0 2π a कॉन्सटेंट चीज़ा असी जो समिशन तो बाहर रखे तो समिशन असी लगाया समिशन होल लूप डीएल। सो इस समिशन की वैल्यू कितनी है 2π a क्योंकि समिशन का मतलब की है समॉल एलीमेंट्री पार्ट्स नू जदों असी जोड़ांगे सम करांगे ऐड करांगे तो आंसर की मिल सो इट विल बी इक्वल टू सर सो साढ़े को ई इक्वल टू क्यू आ 2π a डिवाइडेड बाय 4π ε0 2π a आर स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर 4 is to power 3/2। सो 2π a दे नाल कैंसल आउट हो गया साढ़े को फील्ड इंटेंसिटी टोटल कितनी आई है क्यू आर बाय 4π ε0 इक्वल टू क्यू आर बाय 4π ε0 आर स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर रेज टू द पावर 3/2। सो इसकी डायरेक्शन की होएगी अलोंग पी एक्स सो नैट जी असी फील्ड इंटेंसिटी कैलकुलेट की उसकी डायरेक्शन की होएगी पी एक्स। हम असं इसके कुछ स्पैशल केसिस करांगे तो सब तो पहला असं जो केस लै रहे हैं असं कह रहे हैं जो जो पी है पी लाइज एट सेंटर ऑफ द लूप पी लाइज एट द सेंटर ऑफ द लूप इस केस की है जे पी एट द सेंटर ऑफ द लूप लाई करेगा तो रेडियस किन्ना आ सॉरी जो असं डिस्टेंस लै रहे हैं नॉट रेडियस जो असं डिस्टेंस लै रहे हैं ऑब्जर्वेशन पॉइंट पी द फ्रॉम द सेंटर ऑफ द लूप दैट डिस्टेंस विल बी जीरो। जो डिस्टेंस जीरो है तो असं जी फील्ड इंटेंसिटी कैलकुलेट की है इतने आर में जीरो पुट करा तो फील्ड इंटेंसिटी कितनी आ जाएगी जीरो। नैक्सट केस असं लै रहे हैं कि जो जरा पी लाइज फार ऑफ फ्रॉम लूप जो जो ऑब्जर्वेशन पॉइंट है वह बहुत ज़्यादा दूर लाई करता है तो उस केस असी ए स्केयर निगलैक्ट कर सकते हैं जो निगलैक्ट किया तो साढ़े को इतने जी असी इस ए स्केयर निगलैक्ट किया तो इक्वेशन की बन जाएगी दिस वन कैलकुलेशन की क्यू बाय 4π ε0 आर स्केयर एंड इसकी डायरैक्शन की होएगी अगेन इसकी डायरैक्शन होएगी अलोंग पी एक्स। सो असी जो सैकेंड केस उतों कंकलूड किया कि जी सर्कुलर लूप है वह बिहेव करेगी एज अ पॉइंट चार्ज कदों जो जो ऑब्जर्वेशन पॉइंट पी है वह बहुत ही ज़्यादा डिस्टेंस रहेगा फ्रॉम द लूप। सो दिस वॉज टूडेज टॉपिक थैंक यू।